दोस्तों, इस लड़के ने चॉकलेट से कुछ ऐसा बना दिया जिसे देखकर आप दंगी रह जाओगे। इस लड़के का नाम एमोरिक आइचन है और ये एक पेस्ट्री क्रिएटर है। सबसे पहले इसने चॉकलेट के कुछ इस प्रकार से पीसेस कर लिए और उसके बाद इन्हें चॉकलेट की सहायता से ही चिपका दिया और इसके बाद इसने चॉकलेट से ही बाइक का इंजन भी बना दिया। इसके बाद उसने सीट, टायर, डिस्क ब्रेक और शॉकर भी बना दिया। इसके बाद उसने इस पर कुछ इस प्रकार से कलर कर दिया और फाइनली इसने इस प्रकार की मोटरसाइकिल बना दी है जिसे देखकर यह लगता है कि यह तो चॉकलेट से बनी ही नहीं है। इस लड़के के लिए एक लाइक तो बनता है।